इस मैम का बैक पेन करता है तो डॉक्टर रजनीकांत उसका ट्रीटमेंट करते हैं। देख लो, फुल बॉडी का ट्रीटमेंट करते हैं। बैक में आपको पीछे झुकना है, पीछे पीछे मेरे साइड में। और तेरा ऐसे आना, लेना आना, लेना ऐसे। जिस जगह पे पेन करता है उसको ठीक करते हैं। तो कैसे कर रहे हैं देख लो, वीडियो को लास्ट तक देख लो। इधर कर दो। स्क्वाटिंग रिलैक्स। वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बहुत अच्छा भी लग रहा है मैम को देख। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करके जाना गाइस।